हेलो दोस्तों, अचीवर्स एकेडमी में आपका स्वागत है। कुछ टाइम पहले आपके जो रिको का जूनियर असिस्टेंट का जो रिज़ल्ट है वो आउट हुआ है। तो आप इसका जो रिज़ल्ट है वो आप रिको की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर चेक कर सकते हैं। तो आप उसको rico.online रिक्रूटमेंट जो है उस वेबसाइट पे जाना है और आपको जो ऊपर लिंक दे रखा है उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपके पास एक फ़ाइल डाउनलोड होगी और उस फाइल के अंदर जितने भी सिलेक्टेड पर्सन हैं जो टाइपिंग के लिए सिलेक्ट हुए हैं उनकी पूरी लिस्ट दिखाएगा इसके अंदर। तो ये बहुत सारे कैंडिडेट्स हैं जिनका सिलेक्शन हुआ है टाइपिंग के लिए। तो लगभग आपके कितने कैंडिडेट हैं आपके, अगर हम बात करें टोटल कैंडिडेट की बात करें तो 365 ये जो कैंडिडेट हैं। तो आपका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो कहाँ होगा, MNIT के अंदर होगा, जयपुर के अंदर। इसके अलावा जो पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ के वाले जो पर्सन हैं उनका भी 12% का सिलेक्शन हुआ है टाइपिंग के लिए। इसके अलावा नहीं, ये सॉरी टाइपिंग के लिए नहीं है इनका ना, उनकी टाइपिंग की छूट दे रखी है आपको, है ना। और इसके अलावा ये कट ऑफ दे रखी है आपको 353, ये आपके जनरल की है। इसके अलावा अलग अलग कैटेगरी की मेल और फीमेल की कट ऑफ दे रखी है आपको। और इसी तरह के जॉब अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।